हेलो दोस्तों, कैसे हो सभी दोस्तों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। दोस्तों, स्वागत है आपका गोमुख ऑटो सर्विस सेंटर। तो दोस्तों, अभी आपने देखा ये स्कूटी कितना धुआं दे रही है। अब इसको खोलते हैं और देखते हैं रिंग पिस्टन घिस चुका है, बदलते हैं। तो कैसे खोलते हैं वीडियो पर बने रहिए और देखिए इस तरह खोलते हैं।